जब कभी वो खांसें या छींक आए तो वो आम तौर पर इधर आर्म की तरफ वो कर लिया करें, बजाय हाथ करने के खांसी को रोकने के लिए या खांसी का जो, तो उसके लिए यह है कि बेहतर है कि आर्म ऐसे करके आर्म की तरफ अपनी खांसी को और छींक को, और किसी दूसरे की तरफ देखते हुए छींकना नहीं चाहिए और खांसना भी नहीं चाहिए। कोशिश करें कि दूसरी तरफ अपना फेस टर्न कर लिया करें। ये बच्चों में आदत डालें ताकि एक बच्चे को अगर मसला है तो दूसरे बच्चे उससे महफूज रह सकें।